तो यहाँ पे मेरा दोस्त अभी अनबॉक्सिंग करते हुए, पता नहीं क्या चीज़ इसको मिल गया है, लगता है खजाना इसको कुबेर का हाथ लग गया है, वैसे अनबॉक्सिंग कर रहा है ये। ये भाई आराम से आराम से। ये है क्या बे यार, सेट। ये ज्ञान नहीं चाहिए था दोस्त हमको, हटाओ, हो गया। दूसरा ज्ञान निकालो। तो हिंदी में है, समझे में नहीं आएगा बात। ये नहीं, बड़ा हिंदी में पढ़ा है। वाह, कंप्यूटर का कुछ ज्ञान है, रहने दो, हो गया हो गया।